नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैड मैकेनिक गैराज। तो आज की वीडियो जो है इलेक्ट्रिक ईजीआर के ऊपर है। जैसा कि पिछली वीडियो मैंने कवर किया था मैकेनिकल ईजीआर, तो इस वीडियो में इलेक्ट्रिक ईजीआर का कवर करना बनता है। तो इलेक्ट्रिकल ईजीआर जो है वो दो कारण से ही जो है वो ख़राब होता है। या तो उसका जो सोलेनॉइड है वही ख़राब हो गया हो जो वाल्व को खोलता बंद करता है, दूसरी चीज़ उसकी वायरिंग जो है वो ख़राब हो गई हो। और इसमें भी सेम चीज़ें होती हैं, लेकिन यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी बदल जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि जब आपका ईजीआर वाल्व ख़राब होता है तो उसके साथ मल्टीपल प्रॉब्लम भी आ सकती है। आपको जब आप गाड़ी स्कैन कराओगे तो वहाँ पर आपको मल्टीपल जो है वो प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो बेसिकली 6 से 7 प्रॉब्लम यहाँ आपको देखने को मिलेगी। तो पहली चीज़ है कि आपकी जो गाड़ी है वो काला धुआं देगी, जैसा कि पिछली मैकेनिकल में भी दे रहा था। दूसरी चीज़ है कि आपकी स्पीड लिमिट तय हो जाएगी, आप उससे ऊपर नहीं जा पाएंगे। हो सकता है कि 80 की स्पीड हो या फिर 70 की स्पीड हो, इस पर आप जाके लॉक हो जाएंगे। जैसे ही आप इस स्पीड को क्रॉस करेंगे तो आपकी गाड़ी में ज़बरदस्त इंजन मिसिंग आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। इस सिचुएशन में क्या होता है, कई बार चेक इंजन लाइट आती है और कई बार नहीं आती है, क्योंकि कई बार वाल्व जो है वो अटक जाते हैं रास्ते में ही कार्बन की वजह से। तो भी कई तरह के फॉल्ट जो हैं आपको देखने को मिलेंगे। फिर यहाँ आपकी गाड़ी में चेक इंजन, जैसा कि मैंने कहा, चेक इंजन आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। कई बार नहीं भी आता है तो भी बहुत ज़्यादा जो है यहाँ प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपका पिकअप जो है वो पूरी तरह से डाउन हो जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल जो ईजीआर होता है वो सेंस कर लेता है। जैसे वाल्व खुल गया और बाकी जो सेंसर्स हैं वो सेंस कर लेते हैं कि ईजीआर प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। और जब ईजीआर काम नहीं करता है तो वहाँ पे आपको पिकअप ड्रॉप जो है वो बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलता है। आपका माइलेज जो है वो जो है काफ़ी ज़्यादा दब जाता है। आपकी जो गाड़ी की आरपीएम है वो 3000, 2500, 3000 के ऊपर नहीं जा पाती। 3000 तो कई बार मैक्सिमम 3000 हो जाता है, लेकिन कई बार 2700, 2800 पे भी जाके गाड़ी रुक जाती है। इसके ऊपर आरपीएम नहीं जाता है। लास्ट प्रॉब्लम है कि अगर ये प्रॉब्लम कंटिन्यू अगर आपकी गाड़ी में आ रही है तो क्या होता है, कई बार जैसे ही आपकी गाड़ी जो है आप रेस करोगे और जब ये पूरी चीज़ें डिटेक्ट नहीं कर पाती है, तो अगर उसके जो पूरे ईजीआर का जो कनेक्शन होता है, जो वाल्व खोलने, अगर वो ख़राब हो गया होगा तो कई बार क्या होता है यहाँ पर कि आपकी गाड़ी रेस लेती है और जैसे ही आप रेस छोड़ते हो गाड़ी वहाँ पर आपकी बंद हो जाती है। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपकी गाड़ी में आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको इस तरह की आपने कोई प्रॉब्लम फेस की होगी तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आप कोई ऐसी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जिसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिल रहा है तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं उसका सॉल्यूशन जो है वो आपको बता दूंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और अगर आपने हमारी वीडियो को यहाँ तक देखा है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।